तो दोस्तों, क्या आप भी ढूंढ रहे हैं दिल्ली शहर के अंदर अपने सपनों का आशियाना, जिसके अंदर आपको मिल जाए ऐसे खूबसूरत इंटीरियर वाले बेडरूम्स और ऐसे खूबसूरत काम वाले ड्राइंग रूम? तो दोस्तों, बिल्कुल सही जगह आ गए, बिल्कुल सही वीडियो है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। मात्र 15 लाख रुपए का अरेंजमेंट करके आ जाना है आपने और इस घर के मालिक बन जाना है। रेस्ट अमाउंट सारा आपका लोन हो जाएगा। वाइड रोड के ऊपर सिचुएटेड ये प्रॉपर्टी रहने वाली है, लिफ्ट गाड़ी पार्किंग की फैसिलिटी के साथ में। दोस्तों आइए, देर ना करते हुए कराता हूं आपको इस फ्लैट का टूर।